નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો દવે ક્લાસીસ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત છે તો આજે આપણે એકમ કસોટી ધોરણ આઠ વિષય છે હિન્દી અને જેની તારીખ છે ચૌદ સપ્ટેમ્બર બે હજાર ચોવીસ અને તેના કુલ ગુણ રહેશે પચીસ તો આપણે પેપરની શરૂઆત કરીશું પેપરની શરૂઆતમાં છે પ્રશ્ન એક નિમ્નલિખિત પ્રત્યેક પ્રશ્ન કે ઉત્તર દઈએ ગઈ વિકલ્પ મેસેજ ચૂન કર લીખીએ और તેના કુલ गुण छे 5 એમાં પહેલો છે પ્રશ્ન ઈદકી નમાઝ પાડને કી જગ્યા કો ક્યા કહેતે હે તો જવાબ આવશે સી ઈદગા પ્રશ્ન મે આંતરરાષ્ટ્રીય અંતરિક્ષ અડ્યા પૃથ્વી સે કિતની દૂરિ પર સ્થિત હે તો જવાબ આવશે સી 360 કિમી 3 હમ કિસકે રક્ષક ઓર પૂજારી હે તો જવાબ આવશે બી सरस्वती मंदिर के चार डॉक्टर कलाम ने अपनी खाली जगह कक्षा की यादगार घटना सुनाई तो जवाब ए पांचवी पांच पहली तपस्विनी का नाम क्या था तो जवाब आवश्य सुव्रता प्रश्न बे कोष्टक में से उचित शब्द चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए अने तेना कुल गुण छे पांच तो अँ तमने कौंस में शब्द आपेला छे अने एना वडे ज तमारे खाली जगह पूरवानी रहेशे एमां पहेलुं हम किसी हाल हाल में है खाली जगह ये रखना तो जवाब हाँ आवशे खबर बीजो हामिद को ख्याल आया दादी के पास खाली जगह नहीं है तो जवाब चिमटा राकेश शर्मा प्रथम भारतीय खाली जगह है तो जवाब अंतरिक्ष यात्री चौथों शत शत दीपक जला ज्ञान के सॉरी शत शत दीपक जला खाली जगह के नवयुग का आह्वान करो तो जवाब आवश्यक ज्ञान डॉक्टर कलाम के अनुसार सन खाली जगह तक भारत एक विकसित देश बन जाएगा प्रश्न त्र निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक एक वाक्य में लिखिए गुण है पांच एम पहला प्रश्न कवि ईश्वर से क्या बख्शने के लिए कहते हैं तो जवाब आवसे कवि ईश्वर से अपने गुनाहों को बख्शने के लिए अर्थात क्षमा करने के लिए कहते हैं बीजू हामिद कैसा लड़का है तो जवाब आसे हामिद बिना माँ बाप का गरीब सूरत का दुबला पतला लड़का है त्रिजो सुनीता का गोताखोरी का अनुभव कहाँ काम आया तो जवाब आसे सुनीता का गोताखोरी का अनुभव स्पेस वॉक के प्रशिक्षण में काम आया चार डालों पर बैठे पंछी क्या कर रहे हैं तो जवाब आसे डालों पर बैठे पंछी नए स्वरों में गा गा कर अपनी खुशी प्रकट कर रहे हैं प्रश्न पांच डॉक्टर कलाम की दृष्टि में साहस की परिभाषा क्या है तो जवाब अवसे डॉक्टर कलाम की दृष्टि में अपनी जान की परवाह किए बिना दूसरों को संकट से बचाना ही साहस है चौ दुष्यंत सर्वदमन की हथेली को देखकर क्यों चौकित रह चकित रह गए तो जवाब अवसे दुष्यंत सर्वदमन की हथेली को देखकर चकित रह गए क्योंकि उसमें चक्रवर्तियों के लक्षण थे और कमल के समान सुंदर थी साथ महात्मा गांधी के राजनीतिक सिद्धांत की क्या विशेषता थी तो जवाब आपसे महात्मा गांधी के राजनीतिक सिद्धांत की यह विशेषता थी कि उन्हें अपने राजनीतिक सिद्धांत में निष्ठा के साथ सत्य अहिंसा और निस्वार्थ भावना भी शामिल की थी प्रश्न आठ सुनीता नासा में क्यों गई तो जवाब सुनीता नासा में गई क्योंकि अंतरिक्ष में जाने की उनकी इच्छा वहां प्रशिक्षण लेने पर ही पूरी हो सकती थी प्रश्न नौ दुकानों में कौन कौन से खिलौने मिल रहे हैं? तो जवाब दुकानों में सिपाही, गुजरिया राजा वकील भिश्ती धोबीन आदि मिट्टी के खिलौने मिल रहे थे प्रश्न चार निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए गुण है चार एम पहलू दुष्यंत को कैसे पता चला कि सर्वदमन पुरुवंशी बालक है तो जवाब आपसे सर्वदमन तपस्नी के कहने से सिंह शावक को छोड़ नहीं रहा था जब तपस्वी ने दुष्यंत से कहा कि अब तुम ही सिंह शावक को इसके हाथ से छुड़ाओ दुष्यंत के कहने पर सर्वदमन ने सिं सावक को छोड़ दिया यह देखकर तपस्विनी को बहुत आश्चर्य हुआ दुष्यंत ने उसके आश्चर्य का कारण पूछा तब तपस्वी ने कारण बताते हुए कहा कि इस बालक की सूरत तुम्हारी सूरत से बहुत मिलती जुलती है और यह बालक तुम्हें जानता नहीं है फिर भी इसने तुम्हारा कहना मान लिया तुम इसे ऋषि कुमार समझते हो पर यह ऋषि कुमार नहीं है इस प्रकार दुष्यंत को पता चला कि दमन पूर्वीय बालक है प्रश्न बे कवि माहेश्वरी जी धरा के अमर सपूत से सपूतों से क्या चाहते हैं तो जवाब आसे सदियों की गुलामी के बाद हमारे देश को स्वतंत्रता मिली है कवि चाहते हैं कि देश के युवक स्वतंत्रता के बाद देश का नव निर्माण करें, वे लोग के जीवन में नया उत्साह बढ़े उनमें नए प्राणों का संचार करें, युग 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 के मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान दे अपनी मंगलमय वाणी से संसार रूपी उद्यान को गुंजित करें वे तरह तरह का ज्ञान प्राप्त कर देश का भविष्य उज्जवल बनाए इस प्रकार कवि माहेश्वरी जी धरा के सपूत को धरा के सपूतों से अनेक अपेक्षाएं रखते हैं प्रश्न पाँच परिच्छेद को पढ़कर दिए गए प्रश्नों के उत्तर लिखे हमारे इतिहास और पुराणों में परोपकार के अनेक उदाहरण मिलते हैं ददीची ने मानव कल्याण तथा असुरों के संहार के लिए अपना शरीर त्याग दिया राजा शिबी ने कबूतर के प्राण की रक्षा करने रक्षा के लिए अंगदान किए महर्षि दयानंद ने विष मिलाकर प्राण लेने वाले अपने रसोई जगन्नाथ के प्राणों की रक्षा धन देकर की वर्तमान में भी हमें अनेक सामाजिक संस्थाएं परोपकार के लिए अपना धर और समय भारतीय समाज को दे रही है भारतीय समाज में युगों से परोपकार की सुसुरसरिता प्रवाहित हो आई होती आई है यहाँ ऋषि मुनियों ने यही सीख दी है कि निराश्रितों को आश्रय दो दिन दुखियों और वृद्धों की शारीरिक और आर्थिक मदद करो भूखों को भोजन कराओ विद्वान हो तो विद्या का प्रचार कर समाज का उद्धार करो यहाँ सदा सबकी भलाई में ही अपनी भलाई मानी जाती रही है संसार के सभी धर्मों का मूल परोपकार है किसी भी संत महात्मा ने इसके बिना मनुष्य जीवन को सार्थक नहीं माना लोग परोपकार के लिए ही औषधालय गौशालाएँ और धर्मशालाएँ बनवाते हैं सभी अपनी सामर्थ्य और शक्ति के अनुसार परोपकार करते रहते करते रहे तो समाज एवं देश की उन्नति होती रहेगी तथा वसुदेव कुटुंबकम की भावना फैलेगी तो आ तो परिचय हम अपने प्रश्नों जवाब लखीसू तो पहला प्रश्न है ऐतिहासिक ग्रंथों में परोपकार के कौन कौन से उदाहरण मिलते हैं तो जवाब आ महर्षि दती ने मानव मानव कल्याण तथा असुरों के विनाश के लिए अपना शरीर त्याग दिया था राजा शिबी ने अपने अंग का दान देकर एक कबूतर के प्राण बचाए थे महर्षि दयानंद ने विष मिलाकर प्राण लेने वाले रसोई जगन्नाथ की जान धन देकर बचाई थी प्रश्न में ऋषि मुनियों ने हमें क्या सीख दी है तो जवाब आसे ऋषि मुनियों ने हमें सीख दी है कि निराश्रितों यानी बेघरों को आश्रय दो दिन दुखियों और वृद्धों की शारीरिक तथा आर्थिक मदद करो भूखों को भोजन कराओ और यदि आप विद्वान हो तो विद्या का प्रचार करो प्रश्न त्रण देश एवं समाज की उन्नति किस प्रकार होगी तो जवाब आपसे यदि सभी लोग अपनी सामर्थ्य और शक्ति के अनुसार परोपकार करते हैं तो देश और समाज की उन्नति होगी प्रश्न चार विलोम शब्द लिखिए आश्रित और अवनीत तो आश्रित का विलोम होगा अनाश्रित और अवनति का अवनति का विलोम होगा उन्नति प्रश्न पांच परिक्छेद के आधार पर अपने साथियों से पूछने के लिए तीन प्रश्न बनाओ तो यहाँ मैंने तीन प्रश्न लिखे हैं जो आप अपने दोस्तों से दोस्तों को पूछ सकते हैं प्रश्न उसमें है जवाब में भारतीय समाज में युगों से क्या प्रवाहित होती रही है बीजो सभी धर्मों का मूल क्या है त्रीजो परोपकार के लिए लोग क्या क्या करते हैं હવે છે પ્રશ્ન છ ઈસ પરિચ્છેદકો ઉચિત શીર્ષક દીજે તો જવાબ આવશે પરોપકારકી મહિમા તો વિદ્યાર્થી મિત્રો તમને બધાને જ બેસ્ટ ઓફ લક જો વિડીયોને જો વિડીયો પસંદ આવે તો વિડીયોને લાઈક કરો ચેનલને સબસ્ક્રાઇબ કરો અને વિડીયોને વધુમાં વધુ શેર કરો થેન્ક યુ